आज हम आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं जिसका टॉपिक है हैंडलिंग कफ एंड कोल्ड इन न्यूबॉर्न। जो सर्दी कंजेशन और इस हवाले से जो मसले मसाइल हैं जो न्यूबॉर्न बेबीज़ में हमें फेस करने पड़ते हैं उस पर हम कुछ आज बात करेंगे। ये मसला बहुत कॉमन है और न्यू बॉर्न्स के साथ बॉर्न बच्चों के साथ ये स्पेशली थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है क्योंकि वो बच्चे बता नहीं सकते कि उनके साथ एग्जैक्टली वो क्या मसला है और क्या महसूस कर रहे हैं। इसकी वजह से जो है वो चीज़ें आपको खुद ही थोड़ा सा समझनी पड़ती हैं। तो हम कुछ चीज़ें ऐसी लिस्ट डाउन कर रहे हैं यहाँ पे आपके सामने जो कि कॉमन हैं। और वैसे तो हम सब उसमें से ज़्यादातर चीज़ें करते ही हैं, लेकिन हो सकता है कि कुछ ऐसी चीज़ हों जो हमसे मिस हो रही हों। तो ये एक पूरी लिस्ट है जो मतलब आप कभी भी चाहें तो इसको रेफ़र कर सकते हैं। ये एक अच्छी लिस्ट है और आपको मदद करेगी। तो इसमें सबसे पहली जो हमारी चीज़ है वो है वार्म क्लोथ्स। अच्छा, वार्म क्लोथ्स, गर्म कपड़े सुनने में तो बहुत अजीब सा लगेगा कि ओ यार ये तो बहुत ही मतलब ऑब्वियस है कि जो है मतलब गर्म कपड़े तो सर्दियों में पहनाए ही जाएंगे। लेकिन बच्चों के साथ ये मामला थोड़ा रहता है कि आप उनको बहुत ज़्यादा गर्म कर दें तो वो भी मसला हो जाता है और वो रोने लगते हैं या थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाते हैं। वो चीज़ समझ में आ नहीं पाती। तो उसका बड़ा सिंपल सा तरीका है कि आप जो है वो बच्चे को चेक कर लें कि वो उसको वो स्वेट तो नहीं कर रहा, उसको पसीना तो नहीं निकल रहा, या मतलब आपने ज़्यादा उसको गर्म तो नहीं कर दिया। वो एक निशानी हो सकती है उसके कि उसको कहाँ कितने गर्म कपड़ों में रहना है। बहरहाल जब आपके सर्दियों का सीज़न शुरू हुआ तो आपने उसको अच्छा से जो है वो कवर करना है। वो एक ज़रूरी चीज़ है। उसकी ब्लैंकेट्स और कंबल वो सब चीज़ें होंगी, स्वेटर्स होंगे, कपड़े मोटे होंगे। वो चीज़ें जो है वो आपने डेफ़िनेटली करनी है और वो सबसे पहला आपका प्रिवेंटिव मेजर होना चाहिए। आपका सबसे पहला स्टेप होना चाहिए बच्चे के जैसे ही आप विंटर सीज़न में दाखिल हो रहे हैं तो। अच्छा, दूसरे नंबर पे जो हमारा यहाँ पे है पॉइंट वो है मदर्स डाइट। अच्छा, ये अक्सर जो है वो अगर बच्चे स्पेशली अगर बच्चे जो है वो मदर फीड पर हैं, ये ये पॉइंट उनके लिए ज़्यादा है इम्पोर्टेंट। और अगर टॉप फीड पर हैं तो खैर ये तो इतना मैटर नहीं करता। लेकिन अगर आप मदर फीड पर हैं तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि जो है वो मदर माँ जो है वो क्या खा रही हैं। और ऑब्वियसली सर्दी के मौके पे थोड़ा सा वो चीज़ें जिनकी तासीर ठंडी है तो उनको अवॉइड किया जाए। जैसे कि चावल हैं, ये थोड़ा सा जो है वो सर्दी और कफ और कंजेशन का बायस बन सकते हैं, तो इसको अवॉइड किया जाए। और ऐसी ठंडी चीज़ें जो तासीर में ठंडी हैं उसको सर्दी में अवॉइड किया जाए और गर्म चीज़ों को थोड़ा सा इस्तेमाल रखा जाए। लेकिन थोड़ा सा मिक्स, ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ होंगी, मिक्स लेके चलना है। और कोल्ड ड्रिंक तो खैर वैसे ही अवॉइड करनी चाहिए, उसको भी अवॉइड करें। अगर आप बहुत ज़्यादा शौकीन हैं तो फिर उसको कम करें और अपनी डाइट को ज़रा अब ग़ालिबन ये है कि अपनी डाइट पे जो है वो काम करें ताकि जो है वो उसके थ्रू, क्योंकि बच्चे का इनटेक जो है वो सिर्फ माँ के ही थ्रू हुआ होता है। तो वही एक जगह है जहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं और वो मदर्स डाइट ही हो सकती है। तो उसको आप जो है वो ज़रूर कंसीडर करें इस चीज़ को कि जो है वो ये भी चीज़ हो सकती है जो बच्चे को कंजेशन या जो है वो कफ और ये सारी चीज़ें जो है वो पैदा। थर्ड नंबर पे हमारा जो पॉइंट है वो है ऑयल, उसमें भी स्पेशली मस्टर्ड ऑयल। अच्छा, ये भी बड़ा ज़रूरी है। और खैर ऑयल्स तो वैसे ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं जब आपका न्यू बॉर्न है, उसकी नशो-नुमा के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो है वो ऑयल का बड़ा रोल होता है। तो तेल जो है वो आप यूज़ होना ही चाहिए। लेकिन ये है कि कफ एंड कोल्ड में भी ये जो है वो आपकी तरफ से एक वेपन है और इसको आप यूज़ कर सकते हैं स्पेशली चेस्ट पे और नेक पे और पाँव में। तो ये जो है वो ये भी ज़रूरी है। और इसमें स्पेशली सरसों का तेल, ये जो है वो काफ़ी अच्छा रहता है, कफ एंड कोल्ड के ख़िलाफ़ काम करता है अच्छा। और इसमें जो बाकी ऑयल्स हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोकोनट ऑयल जो है वो अवॉइड करें क्योंकि उसकी तासीर जो है वो ठंडी होती है। चौथे नंबर पे आ रहा है नॉर्सलाइन। नॉर्सलाइन जो है वो वैसे ही डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं और ये है कि हर बेबी के फीड से पहले
15 मिनट पहले या 30 मिनट पहले तक आप जो है वो नोर्सलैन के 2 ड्रॉप्स जो हैं वो बच्चे को नाक में डालें। उसमें ये है कि अब अक्सर जो है वो बच्चे की नाक वो बंद होती है और उसके बाद जब वो फ़ीड करने लगता है तो नाक भी बंद और मुँह के थ्रू जो रास्ता है वो भी बंद, तो वो जो है वो फ़ीड पे से हटने लगता है। तो इसलिए इसमें ये अच्छा रहता है कि आप जो है नोस्लैन के ड्रॉप्स डाल दें, तो वो जो है नाक एटलीस्ट बच्चे की खुल जाती है और वो ये है कि फिर आराम से सांस ले सकता है। और यही सेम फिनोमेना जो है वो ये इस ठंडक और कफ एंड कोल्ड में भी करता है कि मतलब अगर बच्चे के जैसे नाक बंद है तो उसको खोलने में, क्योंकि उससे बच्चा अल्टीमेटली डिस्टर्ब होगा, तो उसमें ये है कि अगर आप नोस्लैन ड्रॉप्स यूज़ करेंगे तो नाक खुल जाएगी और थोड़ा जो है वो आसानी से सांस ले सकेगा बच्चा। ये चारों वो चीज़ें हैं जो वैसे ही आपने जब सर्दियाँ शुरू हों तो आपने कर लेनी है और जो है वो मतलब ये सॉर्ट ऑफ प्रिवेंटिव मेजर इसमें आती हैं कि मतलब आपने पहले ही से जो चीज़ें करनी शुरू कर देनी है ये उसमें है। इसके बाद जो कुछ चीज़ें हैं वो मतलब ये है कि अगर एकदम नज़ला ज़ुकाम हो चुका है और वो अब चल रहा है तो फिर वो चीज़ें उस टाइम पे ज़्यादा हैं। और ये 4 चीज़ें तो आपने मतलब वैसे ही जैसे ही विंटर सीज़न स्टार्ट हो आपने शुरू कर देनी है। अच्छा, 5वें नंबर पे जो चीज़ आ रही है वो है बेबी विक्स। अच्छा, बेबी विक्स डिफरेंट है नॉर्मल विक्स से, क्योंकि जो है ये थोड़ी सी माइल्ड होती है। अच्छा, ये अब अगर कफ और कोल्ड चल रहा है बच्चे को तो फिर उसके बाद ये हम यूज़ कर सकते हैं। अगेन ये भी चेस्ट पे, फोरहेड पे और जो है वो पाँव पाँव में यूज़ कर सकते हैं, हथेली पे यूज़ कर सकते हैं और पीछे कम बैक पे यूज़ कर सकते हैं। और ये वही है कि ये जो है वो उसकी ब्रीदिंग को नॉर्मल करेगा और कंजेशन में थोड़ा सा रिलीफ के लिए बेबी विक्स यूज़ होगी। उसके बाद आता है स्टीमर या नेबुलाइज़र। ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है और अगर बच्चा इस नज़ले ज़ुकाम से गुज़र रहा है तो ये बड़ा हेल्पफुल है। इसमें जो है वो ये दोनों चीज़ें बेसिकली काम सिमिलर ही है, क्योंकि ये जो है वो बेसिकली पानी के वेपर्स बना देते हैं और जो है वो आपकी नाक के थ्रू या जो है वो मुंह के थ्रू आपके अंदर जा रहे होते हैं। तो स्टीमर पे एक बड़ी अच्छी वीडियो इसी चैनल पे हमने शेयर की हुई है, आप उसको भी अ, देख सकते हैं कि किस तरीके से हम अच्छे तरीके से स्टीमर को यूज़ कर सकते हैं। बहरहाल स्टीमर जो है वो ये एक रिकमेंडेड चीज़ है कि आपके पास होना चाहिए जब आप अपने न्यूबॉर्न के साथ मामला डील कर रहे हैं। तो ये मतलब एक एसेंशियल्स में आप इसको रखें और इसको साथ ही साथ ले लें, क्योंकि नज़ले ज़ुकाम का प्रोसेस तो चलता रहता है और अगर आप उन लोगों में से हैं जो एंटीबायोटिक्स को अवॉइड करना चाहते हैं तो फिर आपको थोड़ा सा इस साइड पे रहना होगा और मतलब यही जो तरीके हैं उनसे अपने बच्चे को फिर नज़ला ज़ुकाम से बचाने के लिए जो है इसी पे आपको चलना होगा। अगर नॉर्मली आप स्टीम अपना वही पानी के थ्रू पानी आपने उसमें गर्म कर लिया और फिर वो स्टीम बना देगा, लेकिन अगर नज़ला ज़ुकाम ज़्यादा है तो फिर आप जो है वो उसमें 3 से 4 पीसेस लौंग के क्लव यानी उसके पीसेस डाल के जो है वो भी स्टीम करा सकते हैं और वो जो है वो थोड़ा-सा बेहतर रहेगा अगर कंजेशन या नाक बंद ज़्यादा है और ज़्यादा मुश्किल हो रही है बच्चे को। नेबुलाइज़र भी सेम चीज़ है। इसमें ये है कि आपने नॉर्मल सलाइन यूज़ करना है। नॉर्मल सलाइन आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा मार्केट में और वो कुछ नहीं है, वो सिर्फ़ नमक वाला पानी है। पानी में नमक मिला हुआ है और वो कुछ परसेंटेज होती है नमक की जो उसमें मिली हुई होती है। इसी तरह नोर्सलाइन भी है और इसी तरह जो नॉर्मल सलाइन है वो भी है, लेकिन नॉर्मल सलाइन जो है वो नेबुलाइजर में आप डालेंगे उसकी क्वांटिटी जो है वो 2 cc आपने लेनी है। आप इंजेक्शन के थ्रू 2 cc आपने निकाला नॉर्मल सलाइन और वो जो है फिर आपने नेबुलाइजर का जो एयर मास्क है उसमें आपने डाल देना है और उसके बाद आप न्यूमलाइज करा सकते हैं बच्चे को। ये दोनों चीज़ें सॉर्ट ऑफ सेम ही हैं, आप इन दोनों में से जो भी चाहें वो यूज़ कर लें और इसका रिजल्ट अच्छा है काफ़ी। उसके बाद आती है ये दवा है रेजिक्स एंटी एलर्जी है और इस ये माइल्ड है, ये भी माइल्ड दवा है, लेकिन ये है कि बच्चों के लिए बहुत अच्छी है और ये है कि बलगम और खांसी अगर चल रही है तो और वही सारे जो कोल्ड के सारे सिम्टम्स हैं उसमें ये अच्छी रहती है।
इन्हीं फौरी ना यूज़ किया जाए, लेकिन अगर ये है कि अ, थोड़ा-सा बच्चा ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है और कफ और फ्लू फुल चल रहा है उसे, तो फिर ये है कि ये भी यूज़ किया जा सकता है, जिससे बच्चे को जो है वो थोड़ा-सा रिलीफ़ मिलता है, थोड़ा-सा वो सुकून काम डाउन होता है, सो जाता है। तो वो चीज़ें जो हैं वो थोड़ा-सा उसके लिए भी हेल्पफुल हैं और आपको भी आपके लिए भी हेल्पफुल रहेंगी। तो ये वो लिस्ट है हमारे पास तकरीबन 7 चीज़ों की, और यकीनन इसमें और भी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन ये है कि हमने इन चीज़ों को आइडेंटिफ़ाई किया है और होपफुली ये जो है वो आपके किसी काम आ सकें ये चीज़ें। तो हम अपनी अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ आपके सामने हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।